हाँ जी सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਆਉਂਦਾ ਆਪਣੇ YouTube चैनल ਤੇ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਸਟੋਰ 'ਚ। ਕਾਂ ਖੜੀ ਆ, ਕਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਦੋਨੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆਪਾਂ ਸਟੋਰ 'ਚ। ਆਪਾਂ ਹੋ ਗਏ ਤਿਆਰ ਜਾਣ ਲਈ, ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਆਂ ਟਰੈਕਟਰ ਸਟਾਰਟ। स्टोर च पहुँच गए जी। स्टोर च भीड़ बहुत आ। आप ट्राली कड़ती आपकी इतने, हम चल के आप कराने 100 फिट। ट्राली खड़ी अपनी इतने, ट्राली खड़ गई अपनी यार। ये ट्रैक्टर को अपना उरी आप चलते हैं जाके कराने 100 फिट। पहुँच गई आप मिस्त्रियों को। हाँ 100 करने परे फिट। एक नुकसान हो गया बनाते आते सलेंसर में, पता नहीं कि टुट गई। ठीक है उपर ही टायर लग गया थे। उपर भी टायर लग गया। हम आप चलते हैं पहला सर्विस करवानी ट्रैक्टर की। पहला 100 फिट करवानी जी। लाइट है नहीं, लाइट होगी 5 बजे। उसके बाद चल सर्विस करवाना चल गई। सलेंसर आप लाता हूँ दूआ टुट गया अपना। पट लेवर अपने गेयर अपने ट्रैक्टर का। हाँ जी ये हम बड़ा कराना है बोर। हाँ बोर नट पावा बड़ा, पहला कंपनी का तो छोटा ढिल पाई जाती है। लिया ही आप सर्फ का समान, ओरिजिनल फिल्टर, ओरिजिनल तेल, स्कॉट का तेल आ। 500 घंटे वाला कराने जी आप सर्विस। मेरे का होर अच्छा नट नहीं मिलिया, देखते हम करते हैं कोई जुगाड़। चलो जी वीडियो तो पाना भी सर्विस करा रहे हैं। और अगर देखोगे ये कदों कराई थी तेल के में ही तेल देखो बना फिर ओके है जी। ठीक है भैया 500 घंटे सर्विस कराई थी। फेर हो गया अपना ओके। होना ये जी ढलना ये नट लाया हम आप 19 नंबर का। आ देखो ये उरे ये नट दीगा 13 नंबर का। पहला कंपनी 19 नंबर का नट लाता, ये सर्विस हो गई अपनी। पाया रेस का नट अपने परला। बाकी हम चलते हैं कराना 100 फिट। 9:30 हो गए। हम लगने मिस्त्री फिट करना 100। ये अज 100 फिट करा के लेके जाना कुछ हो जे। स्टोर 'च अपनी एक ट्राली लेगी, एक लहूगी सवेरे। बाकी हम लगता 100 फिट करना। आप रोटी खा रहे हैं, मिस्त्री रोटी खा लैन दे। आओ जी करती फीडिंग।
ਲੱਗੇ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣ 12 ਵਜੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚਾਹ ਬਣਾ ਲਓ ਚਾਹ ਲੱਗੇ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹ ਪੀਣੇ ਕਾਇਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਥੋੜੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤਾਂ 에ਅਰ ਕਲੀਨਰ ਨੇ ਫਿੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਐਂਗਲ ਲਾ ਕੇ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਕੈਰੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਲੱਗ ਗਈ ਸੋ ਆਪਣੀ ਉਹ 에ਅਰ ਕਲੀਨਰ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਿਆਰ ਆ ਚੱਲਦੇ ਜੀ ਆਪਾਂ ਘਰ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੇ ਵਲੌਗ 'ਚ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲੋ ਜੀ।